ऑटोटेक में आपका स्वागत है। गाड़ी ये स्विफ्ट डिजायर 2020 मॉडल है, डीजल वर्जन। और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, देखिए चेक लाइट नहीं आ रही इसमें, और गाड़ी स्कैन भी नहीं होगी। देखिए गाड़ी क्रैंक हो रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। देखिए चेक लाइट नहीं आ रही है इसमें। हम स्कैनर हुकअप करें, देखिए और स्कैन करते हैं लेकिन गाड़ी स्कैन नहीं हो रही है। आपकी चेक लाइट नहीं आएगी तो गाड़ी स्कैन भी नहीं होगी और स्टार्ट भी नहीं होगी। ठीक है, देखिए कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। और एक बार बाहर चलते हैं, देखिए इसका फ्यूज और रिले बैटरी के बाजू लगे हुआ रहता है। मेन रिले और डीजल का एसी कंप्रेसर सब रिले बाहर ही होता है इसका। ठीक है, मेन फ्यूज बॉक्स है। और ये देखिए फ्यूज चेक करते हैं हम टेस्टर से, जो कि अपना बनाया हुआ टेस्टर है ये। देखिए फ्यूज, और ये एक फ्यूज उड़ा हुआ है और ये फ्यूज उड़ा हुआ है, देखिए एक 5 नंबर वाला। वो फ्यूज जो कि ईसीएम का फ्यूज है, ईसीएम को करंट सप्लाई होता है यहाँ से। ठीक है, बाकी सब फ्यूज ओके है। हम एक बार देखिए, ये मेन रिले है, ये वाला बड़ा वाला जो है ना, सिंगल मेन रिले है वो वाला, ईसीएम का मेन रिले है। और ये वाला ब्लोअर का है और स्टार्टर का है ये रिले, और ये रेडिएटर फैन का है थर्ड वाला। और यहाँ पे आ जाते हैं फ्यूल पंप रिले है, जो कि मोटर होती है डीजल मोटर, उसका रिले है। ये हॉर्न का है, और ये रेडिएटर फैन का है, और ये एसी कंप्रेसर का है। ठीक है, ये वाला मेन रिले है, ये वाला मेन रिले है। और एक बार इसमें मेन रिले में सप्लाई चेक करते हैं क्या क्या सप्लाई आती है उसमें। और ये मेन रिले देखिए, यहाँ पर 12 वोल्ट सप्लाई आएगी, और ये ग्राउंड आएगा, ये 12 वोल्ट आएगी, दो में 12 वोल्ट आएगा। और ये इसमें ग्राउंड ईसीएम से आएगा, ईसीएम से अर्थ निकल के यहाँ पर आएगी। क्योंकि ये फ्यूज जाके है इसलिए अर्थिंग नहीं आ रही है उसमें। देखिए ये फ्यूज उड़ी हुई है, ये फ्यूज से करंट सप्लाई ईसीएम को जाता है। ईसीएम से क्या है बोले तो अर्थिंग निकल के फिर मेन रिले को आएगा, फिर मेन रिले एक्टिवेट होके फिर 12 वोल्ट सप्लाई फिर रिटर्न ईसीएम को जाएगी। ऐसे आपकी सर्किट कंप्लीट होगी तो ईसीएम ऑन होगा और आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी। ठीक है, और ये फ्यूज नया डाल के देखते हैं इसमें, क्योंकि 5 नंबर का है, इसमें 5 नंबर का ही डालना चाहिए। देखिए फ्यूज डाल दिए, सप्लाई तो वही आएगी। देखिए अभी फ्यूज डाले, देखिए सप्लाई दोनों तरफ आ रही है। यहाँ तो मेन तो 2 में आएगा ही आएगा। ठीक है, जब एक बार रिले लगा लिए, एक बार चल के देखते हैं अंदर स्कैन हो रही है नहीं गाड़ी। देखिए स्कैनर कनेक्ट है और ये ओके करते हैं। देखिए अभी स्कैन हो रही है इंडिया, पार्ट नंबर देते हैं, व्हीकल सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। देखिए कनेक्ट हो रहा है, कनेक्ट हो गया स्कैनर। रेडी डिफॉल्ट कोड करते हैं, ये तो हिस्ट्री में एरेज हो जाएगा। देखिए क्लियर करते हैं एक बार, क्लियर भी हो जाएगा। देखिए ओके, अभी गाड़ी देखिए चेक लाइट आ रही है, एबीएस सब लाइट्स आ रहे हैं इसमें। एक बार गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं। देखिए गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।